हेलो गाइस, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का मोर्स कोड का मिशन, साइफ़र मिशन स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप तमाम से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना मत भूलना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर करना है, ठीक है। ये आप लोगों के लिए मेहनत करके मैं वीडियो बनाता हूँ। तमाम लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक लाजमी करें, ठीक है। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। अपना आज का टॉपिक मोर्स कोड, जो कि हैमस्टर कॉम्बैट के अंदर दिया जाता है। तो बिना टाइम गवाए हम स्टार्ट करते हैं अपना मोर्स कोड मिशन। अन पर हम लोग 3 बार टैप करेंगे तो हमारा ये डेली साइफ़र कोड जो मोर्स मिशन है ये स्टार्ट हो जाएगा। तो आज का जो मोर्स कोड है वो है वेब 3, ठीक है। आज तक हम जितने भी कर रहे थे उनमें सिर्फ कैपिटल ABCD जो अल्फ़ाबेट्स थे वही आ रहे थे, लेकिन आज वाले में 3 वर्ड भी आ रहा है, 3, ठीक है। तो उसके लिए हमें अलग से एक और क्या नाम कहते हैं वो देखना पड़ता है, जो मोर्स कोड का चार्ट होता है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वेब 3 से। पहले आ गया W के लिए सबसे पहले डॉट, उसके बाद 2 बार डैश, ठीक है। ये हमारा W आ गया। उसके बाद E के लिए सिर्फ एक बार डॉट देना है, ये हमारा E आ गया। उसके बाद B के लिए पहले डैश, फिर 3 टाइम्स दोबारा से करते हैं, ये डॉट डैश डैश डॉट डैश डैश, ठीक है। ये W आ गया हमारा। फिर डॉट, फिर डैश, डॉट डॉट डॉट, ठीक है। तो हमें ये थोड़ा स्पीड में करना पड़ता है। अगर यहाँ पर डिले आ जाए बीच में तो ये हमारा बीच में से कट जाता है, ठीक है। लास्ट वाला जो है वो 3 टाइम्स डॉट, 2 बार डैश, ठीक है। 1 2 3 डैश डैश। ये हमारा आज का जो क्या नाम कहते हैं मोर्स कोड है वो क्रैक हो गया है। तो आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दूसरे दोस्तों तक भी पहुंचाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह मालूमात की वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल को लाजमी ज्वाइन करें, ठीक है। टेलीग्राम चैनल लाजमी ज्वाइन कर लें ताकि जो भी अपडेट हो आपको टेलीग्राम चैनल में फ़राहम कर दी जाए। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।